बिजनेसमैन है, उन्होंने 10 लाख दिरहम के गिफ्ट हैम्पर मारे राखी सावंत को। जो शादियों के ऊपर पाकिस्तानी खास तौर पे अरबों खरबों रुपए हवाओं में उड़ा देते हैं। अगर पाकिस्तान के ये जो पैसे हवा में उड़ते हैं, अगर कहीं सर्वे किया जाए, अगर परिंदों को पैसे उठाने का तरीकाकार होता तो सबसे अमीर तरीन हमारे परिंदे ना होते। बिल्कुल बात ये है कि मसला ऐसा है ना कि हम पाकिस्तानी जो है वो बाहर के कल्चर को फॉलो करते हैं, हालांकि बाहर के कल्चर में ऐसा कुछ भी नहीं होता। नहीं होता इस तरह का कि यार कि मैं किस मुल्क के अंदर पैदा हो गया हूँ कि मैं भूखा मर रहा हूँ और इनके लोग पैसा उड़ा रहे हैं। कि आप गरीबों की जो फलाह के लिए इस्तेमाल करें वो पैसा जो आप डॉलर हवा में उड़ा रहे हैं, कंजरों को दे रहे हैं, वो किसी जगह पे इस्तेमाल हो। ठीक है, समझते हैं ये जो टिकटॉकर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, क्योंकि ये जब बैठते हैं टिकटॉक के ऊपर तो क्या मैसेज मिलता है हमारी यूथ को, क्या मैसेज मिलता है इनसे? हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हम यंगस्टर्स हैं, हमें चाहिए कि हम एक ट्रेंड चलाए टिकटॉक यूट्यूब पर कि ताकि ये पैसे फेंकने वाला काम बिल्कुल यूट्यूबर जिसका मैं सरे फहरिस्त नाम लूंगा कि रजब बट, वो आवाम की काफ़ी ज़्यादा हेल्प भी करता है। मैं मेहर तनवीर आपसे दरखास्त करता हूँ अपने इर्द गिर्द सफाई रखे और एक पेड़ जरूर लगाए अपनी आने वाली नस्लों के लिए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट मेहर तनवीर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं मेहर तनवीर रिएक्ट्स। आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान की जब शादियां होती हैं इस मुल्क के अंदर तो पैसे को पानी की तरह बहाया जाता है। आसमान पैसों से भर जाता है और ज़मीन पर पाँव रखने की जगह नहीं बचती और पैसे फेंके जाते हैं। उन्हीं पैसों के ऊपर हम पाँव देकर गुजरते हैं और उस पर तस्वीर लगी होती है हमारे बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना की। आया कि हम अपने बानी की क्या रिस्पेक्ट कर रहे हैं, उनको पाँव के अंदर रौंदते हुए हम उस पैसे को किसी गरीबों में भी बांट सकते हैं। पाकिस्तान में जब शादियां होती हैं तो अरबों रुपए खर्च किया जाता है। अगर कोई यूट्यूबर हो तो जब उसकी शादी होती है तो पता चलता है किसी अमीर शख्स की शादी हो रही है। आया कि वो सारा पैसा जो हवाओं में फेंका जाता है, जो ज़मीन पर आता है, किसी गरीब को दे दिया जाए ताकि वो एक वक्त की रोटी आराम से खा ले। हम गरीब मुल्क में ज़रूर हैं लेकिन हमारी आवाम बिल्कुल भी गरीब नहीं है और पैसे का ज़िया बड़े शान और शौकत से करते हैं। आइए पाकिस्तानी यूथ की तरफ चलते हैं और उनसे रिएक्शन लेते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जब शादियाँ हुआ करती हैं तो इस तरह पैसे का ज़िया क्यों होता है। मेरे ख्याल में ऐसा करना चाहिए, पहले तो पैसा नहीं उड़ाना चाहिए क्योंकि एक ये बात है कि उस पर बहुत सी चीज़ें भी लिखी होती है, इस्लामिया बैंक या ऐसे कुछ भी लिखा हुआ था उसमें। दूसरी बात, ये पैसों की बेहुरमती है और अगर ये पैसे अगर आप गरीब को दे दो तो उसका फ़ायदा भी होगा, आपको अजर भी मिलेगा, आखिरत में आपको सवाब भी मिलेगा। और पहले से आपको पता है कि पाकिस्तान कितना वो डाउन चल रहा है आजकल, आपको पता होगा। तो मेरे ख्याल में ये बहुत गंदी वाहिद ये पाकिस्तान में ही क्यों इस तरह के पैसे उड़ाए जाते हैं, एक शहाना बताया जाते हैं, अरबों रुपए डॉलर्स फेंके जाते हैं और वैसे हम कहते हैं हमारे पास खाने को कुछ नहीं है। बिल्कुल ये बहुत बुरी बात है क्योंकि यहाँ पर अगर हम हमारे पाकिस्तान के को देखें तो यहाँ पर बहुत जो है गुर्बत छाई हुई है। नहीं मैं सच कह रहा हूँ ना, पैसे उड़ाए जाते हैं कि नहीं? जी जो अभी पिछले जो रिसेंटली रजब भट्ट की शादी हुई थी, हम एक को टारगेट नहीं करेंगे कि रजब भट्ट की शादी हुई थी उसकी नहीं हुई थी। मैं ये कह रहा है कि सारी शादियों में होता है। तो फिर इसकी जगह हमें ये करना चाहिए कि नकली पैसे मिलते हैं, कहीं से भी मिल जाते हैं। एक और बात, आप स्टूडेंट्स हैं, एक बात बताएं कि जिस बंदे ने हमारा मुल्क बनाया, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जिनका नाम है, उनकी तस्वीर लगी होती है और लोग उस पैसों के ऊपर नाच रहे होते हैं। आया कि हम अपने बानी की तौहीन नहीं कर रहे? ये बहुत ही तौहीन अजीम है क्योंकि कायदे आज़म जो है हमारे बानी लीडर है, उसने हमारे लिए जो है वतन आज़ाद किया है और उसी की वजह से आज जो है हम इतने आज़ाद घूम रहे हैं पाकिस्तान में। अब जाओ, अब उनकी तस्वीर अगर लोग नाच रहे हैं और पाँव के नीचे आ रही है, हम क्या मैसेज दे रहे हैं दुनिया को कि यार मतलब हम किस तरह के पाकिस्तानी? बात ये है कि मसला ऐसा है ना कि हम पाकिस्तानी जो है वो बाहर के कल्चर को फॉलो करते हैं, हालांकि बाहर के कल्चर में ऐसा कुछ भी नहीं होता। उनकी शादियों एक दिन की भी नहीं होती, एक दिन की शादी होती है, वो होता है मैरिज हॉल में लोग आते हैं, शादी हो जाती है, बस बात ख़त्म। यहाँ 3 दिन शादी होती है। अगर इस पैसों से जो है ना हम एक वक्त का जो खाना है वो गरीब को खिला दे तो इससे बड़ा काम मेरे ख्याल में कोई और नहीं होगा। जितना बहुत अच्छी बात आपने की कि एक वक्त का देखें अरबों रुपए लगता है। मेरा नहीं ख्याल कि एक गरीब को, ये हज़ारों को नहीं, मतलब
कई लाखों अफराद को, कई लाखों को ये खाना एक टाइम का खिला सकते हैं। पाकिस्तान में कोई भी जो है भूखा नहीं सोएगा, किसी भी दिन जो है कोई भी भूखा नहीं रहेगा। इस पैसों की वजह से जो है वो डोनेट करेंगे। अगर इस हम गरीब सर एज ए जो गरीब है उनके लिए क्या मैसेज आता है जब वो हवाओं में उड़ते पैसे देखते हैं, डॉलर्स उड़ रहे हैं, एक शहाना अंदाज में ज़िंदगी गुजारी जा रही, कहीं ना कहीं भी पैसा होता है वो पाकिस्तान का होता है, उस पर भी कायदे आज़म की तस्वीर होती है। फेंकना ही नहीं चाहिए। हाँ पैसा। बिल्कुल नहीं फेंकना चाहिए, लेकिन अगर किसी के वो चुल मची हुई है ना, वो कह रहा है कि यार मुझे फेंकना है, कुछ फेंकना है, तो बाहर से डॉलर्स मिलते हैं, नकली डॉलर्स, या वो उठा ले, वो फेंक दे, कागज़ फेंक दे। ये क्या है कि आप पैसे फेंक रहे हो, उससे अच्छा है आप गरीबों को दे दो। उसको जब खाने को कुछ मिलेगा तो वो आपको दुआ भी देगा, आपकी आखिरत भी अच्छी होगी, यानी आपको जन्नत भी उसकी वजह से मिलेगी। देखिए ये जो गरीब लोग हैं आजकल अमीर बन चुके हैं टिकटॉक और यूट्यूबर के ऊपर आके, और कई हैं ऐसे यूट्यूबर जिसका मैं सर फहरिस्त नाम लूँगा कि रजब बट, वो आवाम की काफ़ी ज़्यादा हेल्प भी करता है। तो कई लोग हैं वो मतलब अजीब सा तरीका हो गया है कि शादी होती है उसको 50-50 दिन तक लेके जाया जाता है। ठीक है, जिनको अल्लाह ने दिया है और उड़ाएं और करें सब कुछ, लेकिन ये तो एहसास करें कि जो गरीब है, जिनके पास खाने को एक वक्त का मतलब एक टाइम का खाना नहीं है उनके पास, वो जब इस तरह की चीज़ें देख रहे होंगे वो अफसोस नहीं करते होंगे यार हम किस मुल्क के अंदर पैदा हो गए। बिल्कुल, ये बहुत हमारे लिए अफसोस की बात है कि यार एक बंदा आपको देख रहा है, वो गरीब है, उसको एक दिन का, अगर वो एक दिन का खाना खा ले, सुबह का खा ले, तो उसको ये पता नहीं होता कि मुझे शाम का खाना मिलेगा या नहीं, और हम उसके सामने पैसे उड़ा रहे हैं, उसके पाँव रख रहे हैं, और वो हमें देख रहा है। और सबसे ज़्यादा तौहीन है हमारे बानी। बिल्कुल, हमारे बानी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तौहीन है। ऊपर से अगर आप पैसे उठा लो तो उस पर बहुत सी तस्वीर वो लिखी भी होती है कि इस्लामिया बैंक या फिर इस्लामिया जमहूरियत पाकिस्तान, गवर्नर के नाम जाए होते हैं, मोहम्मद लिखा होता है कहीं पर। हाँ बहुत हो, ये बहुत गलत बात है, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हम यंगस्टर्स हैं, हमें चाहिए कि हमें ट्रेंड चलाए टिकटॉक यूट्यूब पर, कि ताकि ये पैसे फेंकने वाला काम खत्म हो। बिल्कुल बिल्कुल। जितने भी टिकटॉकर्स हैं आजकल मैक्सिमम जो हैं जो कर रहे हैं वो सिर्फ ज़्यादती ही कर रहे हैं पाकिस्तान के साथ। बेशुमार पैसा तो कमा रहे हैं वो, लेकिन वो उस पर अय्याशियों पे उड़ा रहे हैं। अब आप डक्की को ले लें, ठीक है, रजब भट्ट को ले लें, ये सब क्या है, नुमाइश कर रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे, पैसा उड़ा रहे हैं आपके सामने। वो उनकी शादी गुजरी है अभी आपके सामने रिसेंटली, ठीक है, तो उसमें उन्होंने क्या किया है, गरीबों का मजाक उड़ाया। रजब भट्ट तो फिर भी कुछ ना कुछ आवाम को देता रहता है। बाकी मुझे टिकटॉकरों का इतना आइडिया नहीं है, यूट्यूबरों का वो क्या करते हैं, लेकिन रजब भट्ट दिखाता तो है, मैं पर्सनली तौर पे तो नहीं जानता, बट वो जो हमें दिखने को मिलता है वो कुछ ना कुछ हेल्प तो करता है गरीबों की। सर हेल्प करे, लेकिन हेल्प नज़र आनी चाहिए ना आपको, ना कि नुमाइश नज़र आए। अच्छा, ठीक है, आपको दिखाना चाहिए, लेकिन नुमाइश होनी चाहिए इस पर भी कि आप गरीबों की जो फलाह के लिए इस्तेमाल करें वो पैसा। जो आप डॉलर हवा में उड़ा रहे हैं, कंजरों को दे रहे हैं, वो किसी जगह पे इस्तेमाल हो। ठीक है, यहाँ लोग भूखे मर रहे हैं, ठीक है, उनको कोई नहीं देख रहा, ना कोई दे रहा है। सामने यहाँ पे 1300 खुदकुशियाँ होती हैं, लेकिन उसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा। सर वो खुद कमाते हैं, अगर हम ये बात करेंगे वो कहेंगे भाई हम अपनी मेहनत से कमा रहे हैं, तो हम क्यों इतराज़ करें उनके साथ, हम क्यों मतलब हम इस चीज़ पे एग्री नहीं होते कि यार वो तो अपना कमा के दे रहे हैं ना, मतलब कमा रहे हैं तो यशी कर रहे हैं। सर बेशक कमा के वो यशी कर रहे हैं, लेकिन अय्याशी इस तरह की नहीं होनी चाहिए कि जिससे गरीब देख के उससे मुतासर हो। अच्छा, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। हाँ, कमाए पैसा अच्छी चीज़ है, उसके लिए पर्सनल यूज़ करे, इस तरह तो नहीं कि आप उसको सड़कों पे फेंके। लोगों के काम भी है, जो किसी गरीब के काम है, किसी गरीब के पेट में जाए। सर एक पाकिस्तानी बिजनेसमैन है, उन्होंने 10 लाख दिरहम के गिफ्ट हैम्पर मारे राखी सावंत को। क्या बात है, यहाँ पे किसी को दे देते यहाँ पे इतनी राखी सामने घूम रही हैं, वो एक काम ही छोड़ जाती जो राखी सावन कर रही है। अच्छा। तो ये होना चाहिए था। सोचिए अगर वहाँ पर अगर कोई बड़ी एक्टर्स होती, चाहे वो पाकिस्तान से लगा लूँ चाहे वो इंडिया से लगा लूँ, तो अगर वो बिजनेसमैन वहाँ पर फिर कितने दिरहम देता। सर यहाँ पे करना चाहिए, जो भी है ठीक है, अल्लाह उनको दे रहा है, दे अल्लाह और दे, लेकिन वो कम से कम उस जगह पे इस्तेमाल करे कि जहाँ पे उनकी दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर हो, ना कि वो सिर्फ अपनी आखिरत ही ख़राब करे। अब राखी सावन को दे के वो जन्नत में तो नहीं जाएगा। हाँ। ये भी आप समझते हैं, लेकिन कम से कम इनको ये चाहिए, खाली टिकटॉकर्स नहीं, हमारी इंतज़ामिया को भी चाहिए कि वो पाकिस्तान में ठीक है बांटे, जिसको मर्ज़ी दे दे, किसी भी अच्छे को बुरे को दे, कोई इशू नहीं है, लेकिन पाकिस्तान से बाहर जाके वो दे रहा है, ये ज़्यादती है। सर आप क्या समझते हैं ये जो टिकटॉकर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, क्योंकि ये जब बैठते हैं टिकटॉक के ऊपर तो क्या मैसेज मिलता है हमारी यूथ को, क्या मैसेज मिलता है इनसे? मैच करें कि जिसमें बेहयाई हो, या लोगों की माएँ बहनें जो नंगे सर नाच रही हो, वो तो बेहयाई का मैसेज है।
अगर उसको एक हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव, ठीक है। अगर वो उसको पॉजिटिविटी लेके चल रहे हैं या इस बात से ये कर रहे हैं, जैसे लाइक रजब भट्ट के, वो उसका कहना है कि मैं जो लाइव मैच करता हूँ, ठीक है, उससे जो भी मुझे इनकम आती है मैं उसको डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ गरीबों में। ये तो अच्छी बात है। अगर तो वो पॉजिटिविटी वे से लेके चल रहे हैं इस सिस्टम को कि इससे मैंने ये काम करना है या इसमें मैंने पॉजिटिव बातें करनी है, ठीक है। नो डाउट रजब भट्ट जो है वो मतलब पता भी चलता है, उसकी वीडियोस भी आती हैं और दिखता भी है, वो आवाम को देता है, वो मतलब हमें भी ऐसे फील होता है, क्योंकि जो एक फेक होता है वो पता चल जाता है। आजकल आवाम बहुत समझदार है। ऐसे ही बिल्कुल। और बाकी टिकटॉकर्स का तो कुछ नहीं कहूँगा, बेहयाई फैला रहे हैं अपनी माएँ बहनों को दिखा के, टिकटॉक पे वीडियोस बनाना, यूट्यूब पे लाइव लेना। अगर आप इतने ही वो हैं तो आप ख़ुद की वीडियो बना के, डकी को हम पहले भी देखते थे अभी भी देखते हैं, बट इस तरह अपनी फैमिलीज़ को दिखाना, फैमिली ब्लॉग, जो शादियों के ऊपर पाकिस्तानी ख़ास तौर पे अरबों खरबों रुपए हवाओं में उड़ा देते हैं। अगर पाकिस्तान के ये जो पैसे हवा में उड़ते हैं, अगर कहीं सर्वे किया जाए, अगर परिंदों को पैसे उठाने का तरीकाकार होता तो सबसे अमीर तरीन हमारे परिंदे ना होते। बिल्कुल ऐसा ही है। बल्कि ये लोगों को जो शादियों में पैसा उड़ा के अपनी कमाई उड़ा रहे हैं, किसी को इशू नहीं होना चाहिए, बट दिखावा करना ये सबसे गलत बात है। सर एज ए नेशन हमारे लिए फिर ये कहीं ना कहीं आ जाता है ना, ये सवाल पैदा हो जाता है कि हमारा मुल्क गरीब है, हमारे जो है गुर्बत की लकीर से लोग नीचे हैं, सड़कों पे सो रहे हैं, खाने के लिए एक टाइम का पैसा नहीं। अगर 1 अरब रुपये अगर किसी शादी पे लगता है तो आपका ख्याल नहीं है कि एक गाँव का 3 महीने का 4 महीने का अगर पूरे के पूरे गाँव को दिया जाए तब भी पैसा नहीं ख़त्म होगा। बिल्कुल ऐसे ही है पाकिस्तान। अगर एज ए नेशन सोचेंगे तरक्की होगी ना हमारे पास। बिल्कुल तरक्की होगी। और जो पैसा आप शादियों में या इस तरह उड़ाते हैं, अगर वो आप किसी गरीब पे या किसी की हेल्प करने में लगाएं, तो नेक कामों में लगाएं या लोगों को बिजनेसेस बना के दें, तो हमारा पाकिस्तान तरक्की करेगा, उसको कोई नहीं रोक सकता। बस नहीं होता इस तरह का कि यार कि मैं किस मुल्क के अंदर पैदा हो गया हूँ कि मैं भूखा मर रहा हूँ और इनके लोग पैसा उड़ा रहे हैं। बिल्कुल ये बहुत गलत बात है, क्योंकि जो है उन्हें एक वक्त का खाना भी नहीं मिलता। जब वो पैसे देखते हैं जो है हवाई पे उड़ाते हैं और शादियों में उड़ाते हैं। गलत है आपके हिसाब से? गलत में गलत है आपके? बिल्कुल गलत है, बंद ऐसा होना नहीं करना चाहिए। बिल्कुल नौजवानों को ट्रेंड चलाना चाहिए कि बिल्कुल। शादियों के ऊपर पैसा नहीं चाहिए। बिल्कुल गलत बात है नौजवान। देखिए पाकिस्तानी यही कह रहे हैं कि एक वक्त का हमें खाना नहीं नसीब, जो गरीब लोग हैं और ये जिनको अल्लाह ने दिया हुआ है ये पैसे को हवा में उड़ाते हैं। अगर परिंदों को पैसे उठाने का तरीका होता तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के परिंदे सबसे अमीर, पूरी दुनिया में सबसे अमीर हुआ करते, क्योंकि जितना पैसा हम फेंकते। अगली वीडियो तक दीजिएगा इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।